आज हम लोग जाने वाले हैं, आज बीफे है ना, सो आज हम लोग जाएंगे फ्रेंड शूट करने के लिए तेजपुर। तो कॉल आ गया, अभी बोला जल्दी निकलने के लिए, दीवार में भी कुछ काम है शायद भैया का। आंखी 8 बज गए, सो ही रहे हूँ। तो चलिए निकलते हैं ना, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। जी रहे हैं, चाय पीने के बाद जाएंगे ना, रेडी हो गए थे। चलो देखते हैं आगे तक। बाय बाय बोलो। बाय बाय। हाँ क्या बढ़िया। तो व्हाट्सअप गाइस, मॉर्निंग। सो अभी निकले हैं, जाएंगे पैदल, देखते हैं। तो आप लोग एंड तक देखते रहिएगा, बहुत मजा आने वाला है। वाह, अच्छा कंटेंट लेके बनाएंगे वीडियो ना। हाँ वीडियो बनाएंगे अच्छा। तो हम लोग अच्छा वीडियो बनाएंगे, देखिए। तो और ट्राई करते रहेंगे हम भी। और जब गाड़ी में बैठे तो हम लोग के साथ है मेरा दोस्त, मतलब भाई, अभी कॉलेज जा रहा है। क्या नाम था तुम्हारा? सत्यजीत मुखिया। तो बहुत बढ़िया मतलब दोस्त है। मतलब क्या होता है, जब हम वीडियो बनाते हैं ना, बहुत सपोर्ट करता है। तो आगे तक दिखाते हैं और किसको मिलते हैं हम लोग ना। आगे शायद हम लोग कल्याण का बॉडीगार्ड को मिलेंगे, लग रहा है। कोरोना जिंदाबाद। तो चलिए और आगे तक उतरे हैं। उतरने के बाद अभी हम लोग, अब भैया आने वाला है, अभी हम लोग वहाँ से अपना जर्नी स्टार्ट करेंगे। तो देखते रहिए आगे तक। तो चलिए BNC है, अभी चल लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम लोग का चैनल है और उसके बाद हम लोग जाएंगे तेजपुर। तो भैया आगे आ रहा है। क्या बोला था 10 बजे आने के लिए, अभी क्या कर रहा है देख लीजिए। अभी 10 बजे है, तो बोला कि 10 बजे हमें तेजपुर पहुंचना है। इससे हम लोग तो हम तो सुबह ही का शूट कर नहीं पाए, क्योंकि हम लोग ना वो क्या कहते हैं, जो बाइक का सेल्फ होता है क्या, वो सेल्फ क्या खराब हो गया था, इसलिए से हम लोग आज का शूटिंग नहीं कर पाए, प्रेम नहीं किए। तो मतलब और एक बार खराब होने के बाद मन डाउन हो गया, इसलिए वो सोचे आज करना ही नहीं है प्रेम, इसलिए हम लोग नहीं किए। लेकिन आपको ब्लॉग में तो दिखाई दिए ना, तो इतनी बड़ी बात है। तो आगे दिखाते हैं, चलिए। हम लोग तो अभी आ रहे हैं और उसके बाद अभी कुछ खाने के लिए यहाँ रोके हुए हैं। तो आज तो प्रैंक नहीं हुआ, तो ब्लॉग ही थोड़ा दे दूँगा, ठीक ना। उसके बाद और आगे तक देखिएगा ना। ओ भैया नया पहचान का है, तो इसका भी ब्लॉगिंग चैनल है, मोटो ब्लॉग करते हैं। भैया आपका चैनल का नाम क्या है? RR उदिप का, देख लीजिए। आइए यूट्यूब पे और चैनल को भी चेकआउट कीजिए। अच्छा लगे सब्सक्राइब कर दीजिएगा भैया को भी, ठीक ना। नारियल खाते हैं या क्या खाने की खबर तरबूज खाएंगे, उसके बाद नारियल भी खाएंगे, उसके बाद पानी भी खाएंगे और जाएंगे।
तो उसके बाद और आगे का जर्नी स्टार्ट करेंगे गाइस। तो और आगे तक देखते रहिएगा, आगे तक तो कितना नहीं होगा, थोड़ा ही होगा, जो होगा थोड़ा ही होगा। वो देख रहे हैं पोस्ट दिए हैं, ये लोकेशन समथिंग तेजपुर के आसपास का ही है, पता नहीं। तो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, जय असम। तो बाय गाइस। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और बुरा लगे तो वीडियो में डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन ऐसे तो जाने नहीं देंगे हम। तो ईगो आ रहा है, हवा भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। तब तक बाय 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 बाय।